हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको आरवीएनएल की जूनियर असिस्टेंट का जो टाइपिंग टेस्ट होगा उससे रिगार्डिंग जितने भी आप लोगों ने सवाल पूछे हैं लगभग उन सभी क्वेश्चंस का जवाब देने की मैं कोशिश करूंगा और नई नई चीज़ें भी बताऊंगा जिससे कि आपके टाइपिंग टेस्ट में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। इस वीडियो में मैं आपको टाइपिंग टेस्ट से रिगार्डिंग ही जो चीज़ें हैं कई वो बताऊँगा और अगला जो वीडियो आएगा आज या कल जब भी आएगा तो उस वीडियो में मैं आपको एफिशिएंसी टेस्ट से रिगार्डिंग चीज़ें बताऊंगा कि किस तरीके से एफिशिएंसी टेस्ट पूछा जाएगा और जो भी उसके रिगार्डिंग जो चीज़ें होंगी वो सारी बताऊंगा। दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहले तो मैं आपको दो चीज़ें क्लियर कर दूं कि एक तो ये है कि ये वीडियो सिर्फ टाइपिंग टेस्ट से रिगार्डिंग होगा और दूसरी चीज़ ये है कि इसमें कई चीज़ें मैं आपको ऐसी बताऊँगा जो ऑफिशियली नहीं है, ऑफिशियल उनका कोई नोटिस वोटिस नहीं आया है। मैं वो चीज़ें सिर्फ मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के आधार पर या ये बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है, ठीक है। ज़्यादातर चांस हैं इसके, क्योंकि अपने पास संभावना यहाँ पे निकालनी पड़ेगी, क्योंकि अपने पास बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं है। यहाँ पे अपन को संभावना निकालनी पड़ेगी, इसलिए मैं आपको ये चीज़ पहले ही क्लियर कर दूँ, क्योंकि फिर बाद में आप कमेंट में पूछो या लिखो कि भैया आपने ये जो चीज़ें बताई है ये तो कहीं पे लिखी हुई नहीं है, मिल नहीं रही। इसलिए मैं आपको ये चीज़ें पहले ही क्लियर कर रहा हूँ। अगर आप ये चाहते हो कि भैया आपको ऑफिशियली चीज़ें पूरी मिले तो ऑफिशियल नहीं मिलने वाली, क्योंकि उतने बड़े लेवल का टाइपिंग टेस्ट नहीं है जिसमें आपको हर चीज़ क्लियर करी जाए, ठीक है। इसमें जितनी भी मिनिमम चीज़ें थी वो आपको क्लियर कर दी है, बेसिक चीज़ें, और जो बाकी चीज़ें हैं वो अपन को पॉसिबिलिटीज़ पर ही वो सारी चीज़ें सोल्व करनी पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ और कि भैया अभी तक चैनल को जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में एक बेल का ऑप्शन भी आएगा, उसको भी दबा दें। उसका फ़ायदा ये होगा कि जब भी मैं फ्यूचर में कोई भी वीडियो डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो, एक तरफ मैंने खोला हुआ है राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर लिपिक ग्रेड सेकंड ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश, यानी आरपीएससी एलडीसी ने जो वो टाइपिंग टेस्ट करवाया था उसके रिगार्डिंग मैंने खोला हुआ है जो भी इसके इंस्ट्रक्शंस थे। और एक तरफ मैंने खोला है अपने बिजली विभाग का जो आया था 2-4 दिन पहले, ठीक है। और यहाँ पे मैं कंपैरिजन करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको कई चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो इसमें सिमिलर है। उस दिन भी मैंने आपको चीज़ें बताई थी और आज भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें आप सिमिलरिटी देख सकते हो, बिल्कुल सेम सा है। यह हिंदी गति परीक्षण, अंग्रेजी गति परीक्षण, दक्षता परीक्षण 10 मिनट और 25 अंक का। इस वाले पोर्शन पे आप ध्यान ना दें, ठीक है, 9 वाले पे, क्योंकि उसमें क्राइटेरिया नहीं था और इसमें क्राइटेरिया अलग है, ठीक है। और नीचे जाने पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अंग्रेजी में परिच्छेद जो होगा 500 शब्दों का होगा और हिंदी में परिच्छेद 400 शब्दों का होगा। और इसमें भी सेम है कि अंग्रेजी में 500 शब्दों का होगा और हिंदी में 400 शब्दों का होगा। तो बहुत से लोग जो आरपीएससी एलडीसी की टाइपिंग देकर आए हैं उनको इस टाइपिंग में काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि वो एक्सपीरियंस उनको मिला हुआ है कि भैया इस तरीके से टाइपिंग होने जा रही है। मैं फिर कह रहा हूँ कि लगभग जो है वो ज़्यादातर चांस यही बन रहे हैं कि आरपीएससी एलडीसी की जिस तरीके से टाइपिंग हुई थी उसी तरीके से टाइपिंग होने की पूरी संभावना है, ठीक है। अब नीचे जाने पे आप देख सकते हो, इसमें भी वही चीज़ें लिखी हुई है। अंग्रेजी में प्रत्येक सही शब्द 100 शब्द पर 5 अंक और हिंदी में 80 शब्द पर 5 अंक। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो, अंग्रेजी में प्रत्येक सही 100 शब्द पर 5 अंक और प्रत्येक सही 80 शब्द पर हिंदी में 5 अंक निर्धारित किए गए। सेम चीज़ है। तो मैं यही आशा करता हूँ कि जो ये टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें सेम क्राइटेरिया रहेगा वहाँ पर भी, ठीक है। बस इसमें इस चीज़ पे ध्यान ना दें, ये जो मिनिमम मार्क्स है इसमें क्राइटेरिया अलग था, इसमें क्राइटेरिया अलग है, उस चीज़ पे ध्यान ना दें, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने आपको क्यों बताई, ठीक है। ये दोनों चीज़ें दोनों पीडीएफ में साथ साथ खोल रखा हूँ, इसलिए खोल रखा हूँ क्योंकि कई चीज़ें मैं आपको आरपीएससी एलडीसी की टाइपिंग के आधार पर आपको कई चीज़ें बताने जा रहा हूँ, ठीक है। इसलिए मैंने ये दोनों पीडीएफ खोला है ताकि मैं आपको ये दिखा सकूँ कि काफ़ी हद तक चीज़ें सेम है। अब मैं आपके कुछ डाउट्स ले लेता हूँ। कुछ डाउट्स ऐसे आते हैं जैसे कि मैंने आपको कहा था बैक स्पेस अलाउ होगा, और मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें पहले भी मैंने आपको कहा था बैक स्पेस अलाउ होने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि आरपीएससी एलडीसी में भी बैक स्पेस यूज़ हुआ था। अब यहाँ पे वही चीज़ें जो है अराइज होती है, दो सवाल कि भैया बैक स्पेस आप सिर्फ सेलेक्टिव वर्ड में काम में ले सकते हैं या फिर पूरी लाइन को आप बैक मतलब मिटा सकते हैं उससे। तो दोस्तों, ज़्यादातर चांस जो रहेंगे आप उस बैक स्पेस से पूरी लाइन को मिटा सकते हैं, ठीक है। मैं फिर कह रहा हूँ ज़्यादातर चांस है, मैं कंफर्म नहीं कह रहा हूँ, मैं 90% श्योर हूँ
ठीक है। लेकिन 10% मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि हो सकता है कि वो चेंज कर दे कुछ ऐसा क्राइटेरिया, क्योंकि ये 2 साल पहले की चीज़ है और ये अब वर्तमान की चीज़ है, तो हो सकता है कि कुछ इसमें चेंजेस कर दें। लेकिन मैं ज़्यादातर जितना भी मैं श्योर हूँ मैं इतना ही कह सकता हूँ आपको कि जो बैक स्पेस होगा उससे आप पूरी लाइन जो है वो हटा सकते हैं और वापस लिख सकते हैं। अब बात आ जाती है यहाँ पे ये कि लाइन मतलब लाइन बाई लाइन कैसे आएगा पैराग्राफ। तो दोस्तों वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। इस वीडियो के एंड तक आप सब कुछ आपको ज़्यादातर चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब बहुत से लोग मुझसे कमेंट में ज़्यादातर लोग ये पूछते हैं कि मेरी स्पीड 40 है या 50 है, ठीक है, हिंदी में इतनी है, तो मेरे चांसेस है या नहीं है। दोस्तों चांसेस सिर्फ टाइपिंग के नंबर से ही नहीं होने वाले, चांसेस जब होंगे आपके जब आपके रिटन में भी अच्छे नंबर होंगे और टाइपिंग में भी अच्छे नंबर होंगे, ठीक है। टाइपिंग के लिए तो कोई ज़्यादा खास क्राइटेरिया नहीं है, मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि आप अगर हिंदी इंग्लिश में आपकी लगभग 50 के आसपास स्पीड है, 50 से कम नहीं होनी चाहिए, 50 के ऊपर ही होनी चाहिए, और हिंदी में अगर 40 अबव स्पीड है तो आप पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। टाइपिंग और एफिशिएंसी ज़्यादा हार्ड नहीं होने वाली है। मैंने ऑलरेडी टाइपिंग से जो इसका पैटर्न था उसके रिगार्डिंग एक वीडियो बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा कि भैया कितनी स्पीड आपको मिनिमम चाहिए, ठीक है, कितनी स्पीड में आप इतने नंबर ला सकते हैं। तो वो चीज़ें मैं नहीं बताऊंगा, वो चीज़ें आप ऊपर आई बटन में जो वीडियो है उसमें देख सकते हैं। अब इस वीडियो में अपन बात करते हैं कि जो ज़्यादातर लोग ये पूछ रहे हैं कि भैया मेरी इतनी स्पीड है तो चांस है या नहीं है। तो दोस्तों ये कोई भी नहीं बता सकता कि चांस है या नहीं है, क्योंकि पहली बात तो जो भी सेलेक्ट हुए हैं उनको नंबर नहीं पता खुद के कि भैया मेरे नंबर कितने आ रहे हैं। और दूसरी बात ये कि यहाँ पे सिर्फ टाइपिंग के आधार पर या रिटन के आधार पर सिलेक्शन नहीं होने वाला, ठीक है। अब बात यहाँ पे आ जाती है दोनों को मिला के सिलेक्शन होगा। मैंने उस दिन भी कहा था वेटेज सिस्टम है, रिटन का जो होगा 40% लिया जाएगा और अपने टाइपिंग का 60% लिया जाएगा। अगर मैं बात करूं कि आपके 150 नंबर आ रहे हैं 200 में से, ठीक है, रिटन में, तो आपके 200 का 40% हो गया अपना 80 नंबर। तो 80 नंबर जो है वो मैक्सिमम लिए जाएंगे और 80 नंबर किसी के भी नहीं लिए जाएंगे क्योंकि 200 नंबर किसी के भी नहीं आने वाले। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि 200 नंबर का पेपर था और 200 में से 150 नंबर अपने आते हैं और 150 का 40% अगर मैं लूँ तो अपने बैठेंगे 60 नंबर, ठीक है। 60 नंबर या 60% कुछ भी कह लो, क्योंकि जो कट ऑफ बनेगी वो इसी आधार पर यूँ बनेगी, ठीक है। तो 40 नंबर मान के चलो, यहाँ पे आप 150 इंटू 40%, 60 नंबर यहाँ से अपन ले लेंगे और 100 नंबर का जो यहाँ पे पेपर होगा और यहाँ पे 60% इसका क्राइटेरिया रखा है, ठीक है। तो इसी ये हो गया अपने 60 नंबर, तो 120 नंबर टोटल मिला ली जाएंगे। अब आप यहाँ पे देखो जितने अच्छे नंबर आपके रिटन में होंगे, जितने अच्छे नंबर आपकी टाइपिंग में होंगे, उतना ही आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। यहाँ पे आप अच्छी तरीके से देख सकते हो क्योंकि 40% वेटेज जो है वो रिटन का है, ठीक है, और 60% वेटेज जो है वो अपने टाइपिंग का है। और ये जो 100 नंबर है ये मैक्सिमम है, 100 नंबर ही ला सकते हो आप, लेकिन रिटन में हो सकता है कि 200 नंबर किसी के ही नहीं आए होंगे, तो इसलिए मैंने आपको अज्यूम किया है। और टाइपिंग में आप 100 नंबर ला सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो 100 इंटू 60 यानी 60 नंबर आपको मैक्सिमम मिलेंगे। अब मैं बात करूँ यहाँ पे आप 90 नंबर लाते हो तो 90 का 60% कितना हो गया, 54, तो आपको 6 नंबर का यहाँ पे फ़र्क हो जाएगा, ठीक है। तो जितनी अच्छी आप टाइपिंग कर सकते हो करो, ठीक है। बाद में सब भगवान पे छोड़ो, आपकी किस्मत और आपकी मेहनत जो आपके लिए तय कर रखी है वही आपको मिलेगा, बस आपको वहाँ पे जाके अपना 100% देना है। और दूसरी बात इस चीज़ का ध्यान रखो, रिटन का 40% लिया जाएगा जब मेरिट बनेगी और अपने टाइपिंग का 60% लिया जाएगा। ये मैंने पहले भी वीडियो में क्लियर कर दिया था, लेकिन बहुत से डाउट्स जो आते हैं उनको हर इंडिविजुअल को मैसेज करना, रिप्लाई करना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए इस वीडियो में मैं आपको उन चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ। अब मैंने एक बात और चीज़ कह दूँ कि ज़्यादातर जो चांसेस हैं, मैं फिर कह देता हूँ, इस चीज़ को वापस रिपीट कर रहा हूँ कि जो टाइपिंग होगी वो आरपीएससी एलडीसी से बिल्कुल लगभग सेम ही रहेगी, ठीक है। ज़्यादातर चांस मुझे लगता है कि सेम ही रहने के, क्योंकि आप इनका जो इंस्ट्रक्शंस है वो देख सकते हो बिल्कुल सेम है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे नीचे जाता हूँ बाईं तरफ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक चीज़ और बोली थी कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी जूनियर असिस्टेंट में। तो बहुत से लोग पूछ रहे थे नेगेटिव मार्किंग का मतलब क्या है। तो दोस्तों नेगेटिव मार्किंग का मतलब ये है कि मान लो आप गलत लिख देते हो कुछ, तो गलत लिखने के बाद क्या होगा, आप में से बहुत से लोगों के दिमाग में आएगा यार जो अपन गलत लिख रहे हैं क्या उसका नंबर कटेगा क्या अपने सही में से। तो ऐसा नहीं होने वाला, और ये आरजी गुप्ता ने भी ट्वीट करके बता दिया था। इससे और ज़्यादा साबित हो जाता है कि भैया जो टाइपिंग होने वाली है वो जहाँ तक है कि भैया वो आरपीएससी एलडीसी के टाइपिंग से रिलेटेड ही होने वाली है। और आरपीएससी एलडीसी में भी ये साफ लिखा हुआ है कि जो नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हो
इसमें लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों के जो त्रुटियां हैं उसके अंक नहीं दिए जाएंगे, यानी आप ये त्रुटियां करते हो तो इसके अंक नहीं दिए जाएंगे। इसकी कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। इसके अंक नहीं दिए जाएंगे, अंक नहीं दिए जाएंगे यानी मतलब इसका अंक काटा भी नहीं जाएगा और कुछ भी नहीं होगा इसका, ठीक है। तो नीचे आपको गलतियां दे रखे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके की गलतियां जो हैं यहाँ पे है कि गलत वर्ण या शब्द या अंक लिख देना, कुछ भी जनरली आप यहाँ पे सारी चीज़ें पढ़ सकते हो, ठीक है। अब मैं थोड़ा ऊपर नीचे और देख लेता हूँ कि कोई चीज़ छूटी थोड़ी ना है, ठीक है। तो नीचे जाने पे और नीचे जाने पे ये कीबोर्ड है, आपको ध्यान रखना है ये कीबोर्ड का फॉर्मेट है, इस तरीके का कीबोर्ड वहाँ पे आएगा। हाँ, यहाँ पे बहुत से लोग ये भी पूछ रहे थे कि वहाँ पे इंग्लिश कीबोर्ड ही मिलेगा या हिंदी कीबोर्ड मिलेगा, यानी वहाँ पे हिंदी के अक्षर भी होंगे या नहीं होंगे। तो दोस्तों 99% मैं इस चीज़ के लिए श्योर हूँ कि वहाँ पे हिंदी के अक्षर नहीं होने वाले। वहाँ पे आपको इंग्लिश का जो कीबोर्ड होगा उससे ही आपको टाइप करना पड़ेगा, हिंदी भी वहाँ पे नहीं लिखी होगी। 99% श्योर हूँ, मैं फिर कह देता हूँ। मैं 1% फिर डाउट रख रहा हूँ क्योंकि ऑफिशियल नहीं होता है कोई चीज़। यहाँ पे अपन को पॉसिबिलिटीज़ ढूंढनी पड़ेगी अपना अनुभव के साथ, वो सारी मिक्स करके अपन को जो रिज़ल्ट आता है वो मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके का फ़ॉन्ट आएगा। हाँ, अब बहुत से लोग ये भी पूछते हैं कि जो स्पेशल करेक्टर है वो आएंगे ही नहीं आएंगे। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो हाई कोर्ट की टाइपिंग हुई थी उस वक्त भी बहुत से लोगों का ये डाउट आ रहा था कि भैया स्पेशल करेक्टर आएंगे नहीं आएंगे। तो दोस्तों मैं एक चीज़ बता दूं, उसमें स्पेशल करेक्टर नहीं आए थे, और अगर आए भी थे तो मुझे जहाँ तक याद आता नहीं आए थे, और आए भी होंगे तो शायद 1 या 2 आए होंगे। जैसे चंद्रबिंदु हो गया, 1-2 जो इंपॉर्टेंट होते हैं उनको याद करने में क्या दिक्कत है दोस्तों। 2-4 ही तो आपको याद करने, बहुत सारे आपको याद नहीं करने, 2-4 ही मेन होते हैं। जैसे अपने चंद्रबिंदु की शायद मात्रा हो गई, और बड़ा ऊ है ना, और आदत है, और 2-4 अपन को यही याद करने होता है। 5-6 जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वही आप याद करें। मैं फिर कह रहा हूँ कि स्पेशल करेक्टर नहीं आने वाले, लेकिन फिर भी अगर 1-2 आ जाएँ तो उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, और वो आ भी सकते हैं। वो आएंगे तो सबके लिए आएंगे, और वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट ही स्पेशल करेक्टर होंगे, इसलिए उनको तो आप थोड़ा याद ही कर लें, ठीक है। अब थोड़ा अपन नीचे और जाते हैं। एक बहुत छोटा सा डाउट है, वो भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। बहुत से 2-4 लोगों ने पूछा है कि जो टाइपिंग होगी उसके लिए आपको पेपर मिलेगा या ऑन स्क्रीन होगी। तो दोस्तों ऑन स्क्रीन टाइपिंग होगी, सॉफ्टवेयर में टाइपिंग होगी। 99.99% श्योर हूँ मैं इस चीज़ के लिए। एक चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, परीक्षा के दौरान कोई भी कंट्रोल की जो होगी उसका यूज़ नहीं किया जाएगा। बैक स्पेस की का आप यूज़ कर सकते हैं और पूरा मिटा सकते हैं। जहाँ तक इस टेस्ट में ये चीज़ जो हुई थी वो उस आधार पे मैं आपको बता रहा हूँ। अब अपन दाईं तरफ वाला आते हैं, जो RVNL ने नोटिस जारी किया था 2-4 दिन पहले, उस पे आते हैं, ठीक है। उसमें अगर कुछ डाउट आ जाता है तो मैं आपको वापस क्लियर कर दूंगा। तो इसमें दोस्तों वही चीज़ है, थोड़ा सा इसमें समझा रखा था अपन को, तो मैं इस वाली जो स्लाइड है इसको बंद कर देता हूँ, और जो अपनी मेन स्लाइड है मैं उसको ही चालू रखता हूँ, जो कि RPSC LDC से रिगार्डिंग है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं सॉफ्टवेयर जो वहाँ पे आएगा कुछ इस तरीके से होगा। थोड़ा सा जो हो सकता है इसका लेआउट चेंज हो, लेकिन जनरली इस तरीके से ही आपको मिलेगा। आप अपना जो रोल नंबर पासवर्ड है वो अपन डाल के स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और इस तरीके से अपन को जानकारियाँ मिलेगी, इस तरीके से अपना वहाँ पे लेआउट होगा। इस तरीके से अपन को कहीं ना कहीं आसपास जो है अपनी जानकारी दिखी हुई होगी, यहाँ पे फ़ोटो लगी हुई होगी, यहाँ पे टाइमर चल रहा होगा, और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से आएगा कि ये जो टाइपिंग की ये जो लाइन है आप देख सकते हो, ये वाली जो लाइन है ये आप, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ जिससे आपको दिख जाए, ठीक है। तो ये वाली आप देख सकते हो कि ये जो लिखा हुआ है समाज की उन्नति, इस तरीके से आपको एक एक लाइन आएगी और इसमें आपको यहाँ पे टाइप करना होगा, ठीक है। यहाँ अभ्यर्थी लाइन वार ऊपर प्रश्न लाइन के अनुसार देखें, यहाँ पे इस तरीके से लाइन आएगी, यहाँ पे नीचे आपको टाइप करना होगा, ठीक है। लाइन में ऊपर नीचे जाने हेतु भी आप यहाँ पे कर सकते हो, समय चलता रहेगा, ठीक है। एंटर दबा के आप अगली लाइन पे भी जा सकते हो। तो इस तरीके से जो होगा वहाँ पे लेआउट रहेगा, इस तरीके से आपको इस जो कीबोर्ड है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। अब बहुत से लोगों का ये भी सवाल आता है, छोटे मोटे सवाल आते हैं जिनका मैं ये समझता हूँ कि आप टेंशन में ये सवाल पूछ रहे हो, नर्वसनेस में ये सवाल पूछ रहे हो, जिनका अगर मैं जवाब दे दूँ तो आपको थोड़ी तसल्ली मिल जाएगी। ये कि आपने बहुत से लोगों ने ये सवाल पूछा है कि इनकी टाइपिंग के बीच में अपन को स्पेस यानी गैप मिलेगा नहीं मिलेगा, ड्यूरेशन थोड़ा होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये जो कोई सवाल है इसका कोई महत्व नहीं बनता, अगर गैप मिल भी जाए तो क्या दिक्कत है, आप खुद सोचो ना। अगर आपको ने 10 मिनट टाइपिंग करी और 10 मिनट और 1-2 मिनट का गैप मिल गया, उससे क्या हो जाएगा, ठीक है, उससे कुछ नहीं होने वाला। आप सोचो कि 1-2 मिनट में रिलैक्स कर लूँ, थोड़ा कॉन्सेंट्रेशन मेडिटेशन कर लूँ, तो उससे कुछ नहीं होने वाला। और गैप मिलता है तो भी उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, नहीं मिलता है तो भी मुझे नहीं लगता कोई फ़र्क पड़ेगा, और मिल भी जाता है तो उससे
मुझे नहीं लगता कि कोई फ़र्क पड़ेगा। हो सकता है कि इंडिविजुअल पे किसी पे फ़र्क पड़ जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसे किसी पे फ़र्क पड़ने वाला है। और एक डाउट जो है बहुत से लोगों का ये भी आ रहा है कि मान लीजिए सर कि हम 500 वर्ड में से 200 गलत लिख देते हैं और 300 सही लिख देते हैं, तो हमें किस अकॉर्डिंग जो है मार्किंग मिलेगी। तो दोस्तों आपको 200 से कोई मतलब नहीं रखेगा, फिर वो आपको 300 के अकॉर्डिंग मार्किंग होगी। 300 आपने जो सही शब्द लिखे होंगे उसके अकॉर्डिंग आपको मार्किंग मिलेगी, ठीक है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बहुत से लोगों यहाँ भी ये भी पूछते हैं कि सर यहाँ पे जो है हम 500 शब्द लिख देते हैं तो क्या हम वापस रिपीट करें या क्या करें। तो दोस्तों इस चीज़ को आप वहाँ पे क्लियर हो जाएगी। मान लीजिए बहुत से लोग होंगे, ज़्यादातर लोग तो वो 500 शब्द नहीं लिख पाएंगे, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता कि बहुत से ज़्यादातर लोगों की 50 की स्पीड हो जाएगी, ठीक है। हो सकता है कि आपकी हो भी जाए, लेकिन ज़्यादातर लोग जो कमेंट करते हैं उनकी लगभग 50 की स्पीड अभी नहीं आ रही है। तो अगर आपकी मान लो 500 शब्द आपने पूरे लिख दिए, सारी लाइनें लिख दी, तो हो सकता है कि आपकी जो वापस लाइन है वो आ भी जाए या नहीं भी आए, क्योंकि ये मैक्सिमम है, ठीक है। बहुत से लोग यहाँ पे ये देखो ना यार आप दोस्त, क्योंकि 500 जो शब्द आपने लिख दिए तो 500 शब्द का मैक्सिमम है, उसके बाद में किस तरीके से लाइनें आएगी। तो ज़्यादातर चांस तो नहीं कहीं है कि लाइनें नहीं आने वाली, क्योंकि वो मैक्सिमम है। आप वो मैक्सिमम के बाद आप कहाँ पे जाओगे, मैक्सिमम के बाद कोई चीज़ थोड़ी ना होती है। अगर फिर भी लाइन आ जाती है बाई चांस, जिसके शायद 1% भी चांस नहीं है, अगर आ जाती है तो टाइप कर लेना। ये चीज़ें सबके लिए लागू होगी, कोई इंडिविजुअल के लिए इस पर मुझे नहीं लगता कि ऐसे डाउट्स आपको पूछने चाहिए। और अगर आप पूछ रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है वैसे तो मेरे को, लेकिन ये चीज़ें जो है मैं फिर आपको क्लियर कर दूं कि ये जो डाउट्स होंगे ये सारी चीज़ें लोगों पे लागू होते हैं कि बीच में गैप मिलेगा नहीं मिलेगा, या बाद में वापस पैराग्राफ चालू हो जाएंगे नहीं होंगे। तो इस तरीके के डाउट्स आप दिमाग से निकाल दो और बढ़िया से टाइपिंग करो, ठीक है। 10-12 दिन जो भी बचे हैं अपना बढ़िया दो, ठीक है। टाइपिंग स्पीड बढ़ाओ, लगे रहो, 4-5 घंटे टाइपिंग करो, रिलैक्स करो, फिर टाइपिंग करो, आराम से टाइपिंग करो, कोई दिक्कत मत करो। और हाँ, बहुत से लोग ये भी पूछ रहे थे कि यार कोई सॉफ्टवेयर बता दो सर। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग जो सॉफ्टवेयर मैंने आपको पहले भी बताया था कि JR सही रहेगा, क्योंकि उसमें जो है सिस्टम दे रखा है लाइन टू लाइन का, ठीक है। तो JR पे आप टाइपिंग करें, उसमें लाइन टू लाइन का वाला जो फॉर्मेट दे रखा है कि एक लाइन आएगी फिर उसको आप टाइपिंग करें, तो जिस तरीके से आपको वहाँ पे टाइपिंग करनी रहेगी उस तरीके का पूरा जो है लेआउट रहेगा, तो आप उस पर टाइपिंग करें। मैंने आपको JR पहले भी जो है वो सजेस्ट किया है, ठीक है। तो दोस्तों आई होप वीडियो पसंद आएगा। यार बहुत मेहनत लगी है, बस ये है कि वीडियो पसंद आना चाहिए। पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना चाहिए, उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना जो अभी डाउटफुल ज़िंदगी जी रहे हैं, ठीक है। और वीडियो पसंद आया तो वास्तव में शेयर करना, ठीक है, शर्माना मत। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।